लायक। थैंक यू, वेलकम। बहुत सेक्सी बैंड है, चेक देम आउट। लेकिन फर्स्ट वी विल टेल यू समथिंग अबाउट, सिर्फ नाम लायक है भाई, काम इनका जो है ना वो बहुत ही कमाल का है और बहुत जबरदस्त म्यूजिक बनाते हैं। इनका ये जो गाना है जिसके बारे में आज हम आपसे बात कर रहे हैं, मिर्ची इंडीज की जो हमने लिस्ट तैयार की है 2021 के फेवरेट हमारे गाने इंडिपेंडेंट म्यूजिक में, उसका नाम है जाकिर। एक मिनट, आपको जाकिर का मतलब पता है? नहीं पता है, बता दीजिए दर्शकों को। आपने मेरे से पूछा और मेरे को नहीं पता है तो आप ही बताइए ना। जाकिर का मतलब होता है बीइंग ग्रेटफुल। वाओ, सो द बैंड हैज लाइक फोर मेंबर्स, वेरी रॉकिंग बॉयज फ्रॉम चंडीगढ़। एंड ये लोग पता नहीं यार, इस पर्टिकुलर गाने में तो मेरे को दे टुक मी बैक टू द डेज ऑफ स्ट्रिंग्स, दे टुक मी बैक टू द डेज ऑफ यूफोरिया अ बिट, एंड इट वाज ब्यूटीफुल। जाकिर करे वो जाहिर नहीं, इट्स लाइक दिस मध्यम पेस वाला रॉक, यू नो, which will again acoustic guitar ki khanak aapko sunai degi is gaane mein वैसे। बिल्कुल, actually the band is known for their very powerful songs and with a lot of distortions and all of that, but I think this song kind of thoda sa mellow hai gaana and bahut shairana gaana hai, boss, bahut shairana hai, aapko iski harmonies sun ke maza aa jayega, bahut isko sajaya gaya hai with a lot of harmonies, so it's really pretty. And the video is beautiful. Chandigarh ke boys pahadon mein pahunch gaye and wahan pe shoot kiya gaya hai. Barfile pahad in the backdrop and these guys doing their rocking thing. I think you guys should check out the song. Uske pehle ek aur baat main kehna chahta hu ki yaar, mujhe lagta hai ki you know aajkal ke generation ko hum log jo hamesha blame karte rehte hain ki yaar poetry khatam ho gayi hai, poetry khatam ho gayi hai aajkal ke gaanon mein se, which I think is a little unfair to the younger generation, but a band like Nalayak, जिनका नाम थोड़ा सा नलायक किस्म का है, लेकिन यार जब इनके आप गाने सुनेंगे, स्पेशली द सॉन्ग जाके जो कि हम प्ले करने वाले हैं, आपको पता चलेगा कि देर इज अ लॉट ऑफ पोइट्री, देर इज अ लॉट ऑफ शायरी, तो आई थिंक यू शुड डेफिनेटली गो एंड चेक आउट द सॉन्ग जाकिर बाय नलायक।